भाई रोड में 26। गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज गाइस फिर से राइड के लिए निकले हैं, तो चलते हैं गाइस। आज फिर राजगंज की ओर जा रहे हैं। देखिए मेरा फ्रेंड जा रहा है उधर हिमालय में है। आई होप साउंड अच्छा जा रहा होगा आपको। दो फ्रेंड और निकल चुके हैं आगे, एक आरसी वाला, एक और न्यू लड़का है भाई। तो शायद आगे रुके होंगे, देखते हैं उन लोग को। बहुत टाइम बाद भाई वीडियो बना रहे हैं, बहुत टाइम बाद। अरे भाई रोड में 26। अरे हमें देख कर ऐसे लहरा रहे हैं ना गाड़ी, क्या ही बोले। ये निकला अपना फ्रेंड हिमालय। भाई थोड़ा मजा लेते हैं। कितने आगे चल गए यार। आगे चले गए वो लोग यार, ज़्यादा ही आगे चले गए यार।
चलो वो लोग तो पूल की तरफ गए हैं। ओ गाइस आई होप वीडियो सही आ रहा होगा। वो लोग आगे रुके हैं और मेरे फ्रेंड इधर देखते हैं। वेट कर और आ गया। गाइस हम लोग यहाँ पे रुके थे, राइड कर रहे थे, छोटा मोटा वीडियो बना रहे थे। तो भाई आप देख ही सकते हैं इधर 2 फूड ब्लॉगर मिले थे। भाई अंधेरा हो गया, शायद व्यू सही से नहीं आ रहा। अभी हम लोग बरबड्डा वाले रूट पे हैं, देख ही सकते हैं। अंधेरा तो बहुत हो गया। गाइस इधर से निकलते हैं, हम लोग का वीडियो तो बन गया। तो रॉन्ग साइड जा रहे हैं भाई, बोल रहा है कि चलो शॉर्ट्स बनाएंगे। तो चलो गाइस शॉर्ट्स बनेगा। लाइट देख रहे हो यार, वाह क्या लाइट है, नज़ारा देखो नज़ारा। भैया अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो आपको बहुत मिस कर रहे हैं भैया। आप पता नहीं कब आओगे हम लोग के साथ राइड पे। आपको ये व्यू देख के शायद आपको याद आया होगा, बट आपको मिस कर रहे हैं। तो भैया मिलेंगे नेक्स्ट, जब वो छुट्टी पाएंगे तब मिलेंगे। गाइस देखो व्यू, देखो व्यू। गाइस अब हम लोग निकल रहे हैं, वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। देख सकते हैं भाई सीन, भाई रोड देखो गाइस। तो यहीं पे एंड करते हैं, बहुत लेट हो गया, अब हम लोग घर निकलेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।